अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। इन्फोटेक वर्ल्ड के साथ एक और वीडियो लेके मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। सबसे पहले तमाम व्यूवर्स को, तमाम दुनिया के जितने मुसलमान हैं, बहुत बहुत ईद मुबारक हो। तो अब मैं बताता चलूँ कि ये वीडियो बनाने का मकसद, मैंने बाज़ार से एक्सक्लूसिव 685 परचेज़ किया है। उसकी अनबॉक्सिंग करके मैं दूँगा कि उसके साथ क्या क्या सामान अवेलेबल है। तो सबसे पहले आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी पे लाजमी क्लिक करें ताकि मेरी जो भी वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे और आपको मेरे तमाम वीडियो की इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। तो अभी मैं आपको अनबॉक्सिंग करके देता हूँ एक्सक्लूसिव 685 की।
तो व्यूअर्स, आप लोगों ने वीडियो देखी है, इसमें मैंने एक्सक्लूसिव 6.5 को अनबॉक्स कर दिया है। इसके साथ जो भी सामान था आप लोगों ने वीडियो में देखा है। तो इंशाल्लाह एक और वीडियो मैं इसके ऊपर बनाऊंगा, इसको लगा के इसके ऊपर कैसे एच और एच चैनल चलते हैं वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो व्यूअर्स, आपको फिर एक दफ़ा याद दिलाता चलूँ कि मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक करें ताकि जो भी वीडियो अपलोड हो आपके पास ज़रूर उसका नोटिफिकेशन आए और आपके मालूम तक इजाफा करें मेरी वीडियो के बारे में। तो व्यूअर्स, इंशाल्लाह मैं एक और वीडियो के साथ फिर ज़रूर हाजिर होऊंगा। अपना बहुत ख्याल रखेगा। अल्लाह हाफ़िज़।